दोस्तों हम आज आपको बताएंगे हम अपने इंजन का बैटरी वोल्टेज कैसे चेक करते हैं। तो आज हमारी ड्यूटी लगती है बहुत पुराने इंजन WAG7 में, जिसका की ड्राइविंग कैप कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। जिसको नहीं पता उसे हम बताते हैं, हमें भारतीय रेलवे में लोको पायलट और हम ट्रेन चलाते हैं। और ये हमारे इंजन का स्विच पैनल, जिसमें की बहुत सारे स्विच होते हैं। इसी में एक डोंगल स्विच लगा होता है जिसका नाम जुबा होता है, जिसको ऑपरेट करते ही स्विच पैनल में लगे मीटर में बैटरी वोल्टेज शो करने लगता है। एक इंजन का बैटरी वोल्टेज हमेशा 90 वोल्ट से ज्यादा होना चाहिए, नहीं तो इंजन स्टार्ट नहीं हो पाएगा। ऐसे ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।